बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम साडे भैन भाइयों की हाल ने उम्मीद करने ठीक ठाक हो। सो असी भी ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अज का व्लॉग शुरू करने तो पहले अपने भैन भाई की छोटी जी रिक्वेस्ट, सुबह सुबह उठे करो, नमाज पढ़ी करो, अल्लाह ताला की इबादत की करो, क्योंकि दुनिया के सारे काम होंदे रहने ने, लेकिन अल्लाह पाक की इबादत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अल्लाह पाक आप सब नूं 5 वक्त नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमावे। माशाअल्लाह अल्लाह पाक जिथे भी कोई बीमार है जेरे मुला खिंची, अल्लाह पाक सब नूं शफा अता फरमावे, सब नूं सेहत देवे, सब नूं कामयाबी देवे, तो सब दी हिफाजत फरमावे। सहरा मुबीन नूं तैयार कर लिया। सहरा मुबीन माशाअल्लाह। सहरा सलाम बुला जा। कल डेगा पकाया ना डेगा पकाने के मुबीन माशाअल्लाह मैं स्कूल छड़ के हटे आई हैं। तो ईमान फातिमा ही मेरे नाल जा रही। ईमान हाँ ईमान माशाअल्लाह निक्की जी पुरानी इस के पप्पा मैं तेरे नाल जा रहा। चल अचानक ही वेख माशाअल्लाह पुराने आ गए ने माशाअल्लाह। और भाई ठीक ठाक जी, शुक्र अल्लाह दा। तुसी ठीक ने? ठीक ठाक अल्लाह ते हां जी बाजी वालेकुम अस्सलाम। ठीक ने? अल्लाह का शुक्र। हां जी इधर आयो है अम्मी और ले रात दे आए हैं। चलो सही आ जाओ बाबा, रात दे आयो इन्हें तो खैर मुबारक माशाअल्लाह। बड़ा प्यारा घर बन गया, सोना बन गया माशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। और चाह बनाविए। अच्छा बाल भी रोंदे पैन ते पुराने खा लेने बंदे नहीं पे, ना चाह पीती ने, ना नाश्ता ना कोई रोटी। नाश्ता कर के आया अम्मा। हाँ नाश्ता कितना नान करो ए आंदा है कि मैनू ऐनक दो। चलो अल्लाह खैर ना ला जावे तुहानू। तुहाडा सफर ही साथ सारा है, काफी सफर है। बाय बाय। चलो बड़ा पद करके आई ने। अल्लाह खैर कर सी जाओ। चलो चाचा शकरगंजी लाया खलोता है। तो सहरा मुबीन तो स्कूल है अज। तो मैं भी लाऊँ मेरे को ना चाचा मैनू ही 10 रुपये दे हैं 150 रुपया दी घर नु कांड कीते इतने की करने लायक ए 50 दी लाओगे। चलो मोर 50 दी दे ओनु ना अम्मा 10 रुपये दे गलियानी मान के देनी दे सट्टे नहीं इस दिते चारे। हां काके दिते ने मैंने। चलो ठीक है देने शकरगंजी। वियां दी करनी। अच्छा चलो हुन वियां दी कार सट्टो आख जे सट्टे आई ने लो बाल जे रहन। हां जी चाच मन्नू भी दे इन्ना नु भी दे पनकदियां बिन खैर हो। अल्लाह खैर कर बाल भी रोटी रोटी लई वदन बिस्मिल्लाह। कहंदी चंगेर आई पोतरे तेरी कहंदी चंगेर आई। शकरगंजी माशाअल्लाह ला ली। अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं घर पहुंच आया। अल्हम्दुलिल्लाह खैर खरीत नाल मैं गया उस्तादा की तबीयत खराब है तो नाल मैं गया शहर हस्पताल लैके उन्होंने अल्लाह पाक उन्होंने तंदुरुस्ती और सेहत देवे। तो मैं घर पहुंच आया माशाअल्लाह। तो मैं उदू आया तो नाल मैं ना कोई सब्जी भी लैके आया। मैं क्या आलू घर पे आन साडे दुकान दे बचे हो तो मैं चलो आलू उत्थों पा के तो कोई आपस अंडी रोटी का पीड़ियाँ सहरा मुबीन माशाअल्लाह लिखती पई है। तो मैं हुण पीड़ियाँ लैके जाना बाहर सब्जी की तैयारी करना। लम शेर ते आलंदे ने मैं मुंगरे ते मिसाला ते बेगम साहब आटा नाल बना रही, मैं बना लेना नाल सब्जी। सहरा मुबीन आपदा पढ़दी पई माशाअल्लाह। अल्लाह रखे खैर ते चलो ठीक है जल्दी करो मैं तुहाडे नाल ना बड़े नहीं अपन ना थोड़े जोर त्रोर लिए जेरे बच्चे। हाँ सुबह सुबह रोटियां पका ले सा। अच्छा चलो ठीक। बड़े आलू नहीं बढ़िया सोनी रोटियां पकड़ी। चलो तम्मी मुखवाई से मुंगरे वाली रोटियां अल्लाह करे बाजी शाम दा नहीं तो स्पेशल पका ले सा। नहीं तो आप खसा ही ना शाम सुबह कर बचा ली सा। और की
मैं तो आज रोटी करना, एक रोटी करना बचा ले, चलो ठीक, एक रोटी जो तो बचा ले। चलो सही। हाँ कुतरना के बस थोड़ा जो कुतर सकते। पहले मुंगरे भून लेंगे यार। चलो ठीक, चालू पाल का 2 मिनट पे पहुंच लगेंगे। चलो ठीक है। ते आलू मैं बनाई खलोता बस 2-3 ही रह गए जी। ਇਹਨੇ ਪੱਤਿਆਂ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਰੰਗ ਦਿੱਤਾ? ਇਹਨਾਂ ਪਤਿਆਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਹੀ ਸਾਵਾ ਗਤਨੇ ਇਹ ਕਣੀਆਂ ਠੁਲੀਆਂ ਠੁਲੀਆਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਜਲਦੀ ਕਰ ਲਵੀਏ, ਬੱਦਲ ਹੀ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤੰਗ ਹੋ ਬਣਾ। चलो कोई नहीं, अल्लाह खैर। ਸਾਲਨ ਪਕਾਨੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਲੱਕੜੀ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਲਓ। चलो ठीक है मैं करदा। ਆ ਨਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਪੰਦੀ ਪੀ ਕਣੀਆਂ। चलो मैं आसमान ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਮਰ ਭੇਜ ਜਾਸੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਮੁੰਗਰੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੁੱਜੇ ਖਲੇ ਨੇ। माशाल्लाह आलू ही पा सकते हैं ਵਿੱਚ। ਲੱਕੜੀਆਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰੀਏ? लकड़ियां मैं पोतर अंदर रख ली। ਬਰਾਂਡੇ 'ਚ ਰੱਖਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਬਸ ਸਹੀ ਹੈ। देखो माशाल्लाह सालन माशाल्लाह तैयार हो गया। तो हम पकाने थोड़ी देर ते रोटियां। सालन में ठलांदी बेगम साहबा ते मैं सारियां इत्थों लकड़े चा के ना अंदरली साइड ते रख दित्तियां क्योंकि मौसम बहुत ख़राब होया खलोता है, छोटी छोटी कणियां पै रही। मैं आख्या चलो ना बालन सारा ज़ाया ना हो जाए। तो अज का जितना भी लोग आ क्योंकि टाइम काफ़ी सारा हो गया तो कैमरे का रिजल्ट भी कोई नहीं आंदा पाया। तो अज का जितना भी विलाग अस भैन भाइयों नाल शेयर किया है। अज के विलाग असीं भैन भाइयों को इजाज़त चाहते हैं, उम्मीद करने पसंद उस। अल्लाह हाफिज़।